सो दोस्तों आप ये देख सकते हो स्विफ्ट है और डिज़ायर टूर की गाड़ी है और डीजल गाड़ी है। इसका आप देख सकते हो और इसका रेडिएटर यहाँ से थोड़ा सा डैमेज हो गया है, देख सकते हो। मैं भी हाथ दिखाऊंगा। इधर से माइनर लीकेज हो रहा था जिसकी वजह से रेडिएटर के कूलेंट पूरे गिर रहे थे। तो ये खोला मैंने रेडिएटर, तो कस्टमर बोला तो इससे अच्छा फिर इसका एयर फिल्टर बॉडी भी चेंज कर दो। तो ये एयर फिल्टर बॉडी भी खोल दिया है मैं। तो अभी दोनों पार्ट लेके आएंगे कस्टमर, तो अभी मैं फ़िट कर दूंगा इसे। तो ये पार्ट 1 है। पार्ट 2 में आपको दिखाऊंगा वो रिपेयर कैसे होता है और कितने कितने में होता है।